अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए केमिकल फ्री पीच जूस की रेसिपी लेके आई हूँ। हम लोग बाज़ार से डब्बे के जूस लेते हैं, एक तो वो महंगे भी बहुत पड़ते हैं और केमिकल भी उसमें बहुत होता है और फ़ायदा भी कुछ नहीं होता। आज आप लोग मेरी इस रेसिपी को देखें और घर में आप लोग केमिकल फ्री आसानी से जो है जूस रेडी कर सकते हैं। चलें जी, चलते हैं रेसिपी के इंग्रेडिएंट की तरफ और मैं आप लोगों को बताती हूँ मैं पीच जूस में किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करूँगी। सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं आड़ू ले लेंगे। तकरीबन मैंने 5 अदद आड़ू लिए हैं और अब मैं इसका छिलका उतार लूँगी। गर्मियाँ हैं, गर्मियों में ठंडे ठंडे मशरूबात ही अच्छे लगते हैं। वीडियो को आप लोग मुकम्मल देखिएगा। बहुत ही आसान रेसिपी है, लो कॉस्ट रेसिपी आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। इसी तरह मैं बाकी के सारे आड़ू को भी पील ऑफ करती हूँ और फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर कर देती हूँ कि आड़ू का सीज़न है। कोशिश करिएगा कि आड़ू जो है मीठे वाले और अच्छे वाले इस्तेमाल करिएगा। आड़ू आप लोग देख सकते हैं, आड़ू को मैंने छील लिया, छिलका उतार लिया। अब हम इसको काट लेंगे और इसके अंदर जो गुठली होती है उसको डिस्कार्ड कर देंगे। इसी तरीके से मैं बाकी सारे आड़ू को भी काट लेती हूँ और फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। आड़ू जो है मैंने काट लिए हैं। आप लोग देख सकते हैं कि अब कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। पैन ले लिया है, इसमें मैं 2.5 कप जो है पानी डाल दूंगी। अब आप लोग देख सकते हैं पानी में मैं आड़ू डाल दूंगी। आड़ू को मैंने काट लिया है। आप लोग देख सकते हैं पानी में आड़ू मैंने डाल दिए। अब मैं इसको 5 से 7 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दूंगी। आड़ू को हम लोगों ने उस वक्त तक पकाना है जब तक आड़ू हमारे बिल्कुल नरम नहीं हो जाते। आड़ू को पकते हुए इस वक्त 5 से 7 मिनट हो चुके हैं। अब आप लोग देख सकते हैं मैं इसमें चीनी डाल दूंगी। चीनी तकरीबन मैं इसमें 1/4 कप डालूंगी। अब हम लोग इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चीनी को अच्छी तरह से डिज़ोल्व कर लेना है। अब आप लोग देख सकते हैं मैं इसमें ब्लैक सॉल्ट डाल दूंगी। काला नमक बिल्कुल पिंच जो है इसमें ब्लैक सॉल्ट चला जाएगा। नमक जो है आप लोग अपनी ज़रूरत अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें वाइट सॉल्ट डालूंगी। वाइट सॉल्ट भी इसमें बिल्कुल पिंच जाएगा। अब हम लोगों ने इसको दोबारा से पकने के लिए छोड़ देना है। कम से कम 4 से 5 मिनट तक मैं इसको पकाऊंगी और फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। 5 मिनट हो चुके हैं। दोबारा से इसको पकाते हुए लेमन जूस ले लिया है। 1 टेबलस्पून इसमें लेमन जूस जाएगा। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लेमन जूस डालने से जो जूस है उसका फ्लेवर भी इन्हेंस होगा। सेकंड, लेमन जूस का इस्तेमाल से जो हम लोग जूस बनाएंगे उसको हम लोग ठहरा सकते हैं कम से कम 1 महीने तक के लिए। ये ख़राब नहीं होगा लेमन जूस का इस्तेमाल करने से। आड़ू को इस वक्त 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। इसको मैंने अच्छी तरह से पका लिया। आड़ू सॉफ्ट हो चुके हैं। चीनी नमक भी अच्छी तरह से इसमें डिज़ोल्व हो गया है। फ्लेम को ऑफ करूंगी और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। आड़ू को आप लोग देख सकते हैं मैंने ठंडा कर लिया है। साथ ही एक जूसर मशीन लेंगे और आड़ू को मैं जूसर मशीन में डाल दूंगी। जूसर मशीन को बंद करेंगे और इसको अच्छी तरह से हम लोग ग्राइंड कर लेंगे। जूस को आप लोग देख सकते हैं मैंने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। एक हम लोग बोतल ले लेंगे। साफ़ सुथरी बोतल होनी चाहिए और ड्राई होनी चाहिए अंदर से भी बोतल। अब आप देख सकते हैं जो हमने जूस रेडी किया है उसको बोतल में डाल देंगे। जूस को बोतल में डालने से पहले इस बात को यकीनी बनाइएगा कि आप लोगों की जो बोतल है वो अच्छी तरह से ड्राई होनी चाहिए। अगर ड्राई नहीं होगी तो आप लोगों का जो जूस है वो ख़राब भी हो सकता है और ज़्यादा दिन तक नहीं ठहरेगा जूस। बहुत ही आसान रेसिपी है। आप लोग इस तरह जूस को अपने घर में बनाएं। डिब्बे के जूस को अब करें बाय बाय। बहुत ही आसानी से लो कॉस्ट इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करके आप लोग बाज़ार जैसा जूस घर में बना सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि जूस को मैंने बोतल में डाल दिया है। अब हम लोग गिलास ले लेंगे। गिलास में आप लोग देख सकते हैं मैं बर्फ़ डाल रही हूँ। अब हम लोगों ने जो जूस रेडी किया है वो इसमें चला जाएगा। तकरीबन जो है मैं इसमें हाफ़ कप जूस डाल दूँगी और हाफ़ कप भी आप लोग देख सकते हैं मैं इसमें पानी डालूँगी।
ठंडा ठंडा सा मज़ेदार सा रिफ़्रेशिंग सा समर स्पेशल पीच जूस मैंने आप लोगों को घर में बनाना बहुत ही आसान तरीके से बता दिया है। पानी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जो हमारा बोतल में जूस है ढक्कन को बंद करेंगे और 1 महीने के लिए इसको सेव कर सकते हैं, फ्रीज़र में रख दें। गिलास को थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। गिलास की साइड पे आप लोग देख सकते हैं मैं पीस स्लाइसेस लगा रही हूँ। महंगी महंगी ड्रिंक्स को घर में लाना छोड़ें और अब आप लोग इस ड्रिंक को बनाएं और मेहमानों के आगे भी आप लोग इस ड्रिंक को सर्व कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरी आज की पीच जूस की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाजमी देखिएगा। वीडियो को लाइक कर दिएगा, शेयर कर दिएगा फैमिली और फ्रेंड में। चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।